हाय मेरे दोस्तों, आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि आप कहीं भी कोई भी जगह पे कोई भी अपना इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट या कुछ प्रोग्राम या कुछ भी लेटर आप टाइप कर रहे हो तो अचानक आपका कीबोर्ड बिगड़ जाए तो बिना कीबोर्ड की मदद के लिए आप कैसे टाइपिंग कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए, अभी तो मैं कीबोर्ड की मदद से टाइप कर रहा हूँ। उसके बाद हम जाएंगे ऑल प्रोग्राम में, एसेसरीज में, एज ऑफ एक्सेस में। अब ये देखिए, यहाँ एक ऑप्शन आ गया है ऑन स्क्रीन कीबोर्ड। अब हम उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने एक कीबोर्ड आ जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक कीबोर्ड। अब आपको जहीं कहीं भी टाइप करना है वहाँ से भी क्लिक कर दीजिए। अब उसके बाद कुछ भी टाइप कर दीजिए, आप टाइप होने लगेगा। हाय माय फ्रेंड्स, हाय माय फ्रेंड्स, बैक्स। ये देख लिया। आप इसमें कुछ भी टाइप कर सकते हैं और यहाँ आपको सही स्पेलिंग भी उस पर दिखाई देगी। ठीक है दोस्तों, आप कहीं भी फंसे हुए हो तो सिर्फ और प्रोग्राम में जाइए, एसेसरीज में जाइए, एज ऑफ एक्सेस में जाइए और आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएगा ऑन स्क्रीन कीबोर्ड। अब इसकी मदद से आप कुछ भी टाइप कर सकते हैं, कहीं भी टाइप कर सकते हैं। कहीं आप फंसे हुए, कोई भी कीबोर्ड की की बंद हो चुकी है तो आप इसकी मदद ले सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। फिर मिलेंगे कहीं और एक नई वीडियो में। बाय माय फ्रेंड्स। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि आपको नई नई चीज़ें देखने को मिले। थैंक यू दोस्तों, बाय।